नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिमाचल लर्नर्स हब में। दिनांक थी आज 1 फरवरी और आज ही से जेआईटी के टाइपिंग टेस्ट शुरू किए गए थे 1867 पोस्टों के लिए। तो आज से लेके ये तकरीबन पूरा महीना ही टाइपिंग टेस्ट चलेगा। ये पहली शिफ्ट का टाइपिंग टेस्ट है, आप देख सकते हो इसको। तो ये टाइपिंग टेस्ट का अगर लेवल की बात करें तो लेवल ईजी था, ज़्यादा टिपिकल नहीं था। हालांकि क्लैरिकल के टेस्ट की बात की जाए तो उसका लेवल थोड़ा सा टफ था, क्योंकि उसमें लेटर्स ज़्यादा यूज़ किए गए थे, नंबर्स उसमें ज़्यादा यूज़ किए गए थे और थोड़े से स्पेलिंग्स भी कैप्स और लोअर केस में ज़्यादा थी। पर इसका लेवल जो है वो अभी तक इजी देखा गया है शिफ्ट 1 का। तो आप इस पेपर को देख सकते हो पूरे को, और अगर आपका पेपर नेक्स्ट शिफ्ट में है या फिर आने वाले दिनों में है तो आप इस टाइपिंग टेस्ट का प्रिंट आउट लेकर तैयारी कर सकते हो। तो आपको ये वाला टाइपिंग टेस्ट पीडीएफ की फॉर्म में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, वहाँ से आप इस फाइल को डाउनलोड कर सकते हो, उसका प्रिंट आउट ले सकते हो और अपनी तैयारी इसके अकॉर्डिंग कर सकते हो। वहीं अगर बाकी शिफ्ट के पेपर्स की बात करें टाइपिंग टेस्ट की, तो वो भी आपको शाम तक बाकी शिफ्ट के सारे टाइपिंग टेस्ट पीडीएफ की फॉर्म में मिल जाएंगे। तो आप चैनल में जुड़े रहना और शाम तक आपको पूरे जितने भी टाइपिंग टेस्ट हुए हैं वो सारे जो है वो मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल में अगर आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल एंड लाइक द वीडियो।